हाँ दलवी आ जाओ। क्या हाल है? अंजना में कहता सर समाधान का। अच्छा अच्छा रिस्पॉन्स था सर। हाँ बैठ जाओ सर। बैठिए ना बैठिए। स्टार्ट करें। एक मिनट। ओके सो इन द लास्ट फ्यू डेज सम इंस्टेंसेस ऑफ एटीएम थेफ्ट्स हैड कम टू द नोटिस ऑफ द पुलिस स्टेशन एंड सम सिमिलर इंस्टेंसेस वर आल्सो टेकिंग प्लेस इन साउथ गोवा। सो अ स्पेशल टीम वाज फॉर्म्ड टू ट्रैक डाउन दीज केसेस विच इंक्लूडेड द स्टाफ एंड ऑफिसर्स ऑफ पुलिस स्टेशन मापसा। The LIB team of police station Mapsa was very active in tracking down what was happening. So what we found after checking the CCTV footages in the ATM was that there were a set of three or four young men who appeared to be similar in all the cases who had entered the ATM along with the victim, and they tried to divert the attention of the victim. And then by diverting the attention of the victim, they would exchange the ATM card of the victim with some other ATM card and keep the real ATM card with themselves. So when and then they would take away the ATM card of the victim and they would make transactions using the ATM card. So in Mapsa alone, 1.5 lakh rupees were transferred from the ATM card of the victim, which was stolen from the ATM. So we immediately we had registered a case, and the team was at work. They did extremely hard work and great analysis of the CCTV footage and other technical inputs that we had got, and they were able to successfully apprehend the accused persons. All of the accused persons are living in Delhi in Sultanpuri and originally hailing from Haryana. They are all in custody now. Their interrogation and further questioning is going on. We have recovered 8 ATM cards which seem to be belonging to victims and around 55 other ATM cards which they were using for exchanging with the real ATM cards. We are also verifying the other 55 cards to see if there are any more victims. So investigation is still ongoing. And we have also recovered 2 POS machines which they were using to swipe the ATM cards and transfer money to their own accounts. So this is how they were operating. So those POS machines have also been seized, and we have frozen the bank accounts to which the money was being transferred. So our focus right now is on ensuring that we can bring some relief to the victims. So that is the investigation which has been done so far. It was good work on the part of Mapsa police staff, and we are investigating the case forward now. Sir, Goa के अलावा दूसरी जगह पे भी ऐसा ये करते थे? अभी हम लोग उनको interrogate कर रहे हैं ये पता करने के लिए कि कहीं और भी किया है। 8 victim तो हमने गोवा के identify किए हैं, और बाकी जो ATM कार्ड्स हैं उनको भी हम लोग कोशिश कर रहे हैं देखने के लिए कि वो भी कहीं किसी और विक्टिम के हैं कि नहीं। वो लोग ये बता रहे हैं कि उन्होंने ATM कार्ड्स जो हैं वो कुछ एंटी सोशल क्रिमिनल एलिमेंट से ही खरीदे थे इस पर्पस के लिए कि वो एक्सचेंज कर सके, बट हम लोग वी आर वेरीफाइंग ऑल द ATM कार्ड्स। सर इन दिनों में चेंज नहीं चेंज बाद में कन्वर्सन परसों एक गोली बार बहुत ऐसे क्राइम बहुत बढ़ गई है। आपको ऐसा लगता है कि गोवा में क्राइम इन दिनों में बहुत बड़े अलग अलग से भी गोवा में बहुत ही क्राइम बढ़ गया? नहीं, ऐसा है कि क्राइम
जो अच्छी चीज़ है वो ये है कि लोग सामने आ रहे हैं और क्राइम रिपोर्ट कर रहे हैं, हम लोग क्राइम रजिस्टर कर रहे हैं और हम लोग क्राइम वर्कआउट कर रहे हैं. ये दिस इज़ वन पार्ट ऑफ पुलिसिंग एंड इट इज़ गुड वर्क दैट वी आर एबल टू डिटेक्ट देम. चेन स्नैचिंग जो ओल्ड गोवा में हुई थी वो उसमें 1.5 महीना लगा, लेकिन वो चेन स्नैचिंग डिटेक्ट हो गई और वो चेन भी मिल गई. अभी भी हमारा जो एम है वो ये है कि इन लोगों को जिनके पैसे गए हैं उनको कुछ तरह का रिलीफ मिले. तो क्राइम डिटेक्शन का जो काम है वो हमारा बहुत अच्छा चल रहा है. क्राइम प्रिवेंशन पे जो हम लोगों का फोकस है वो भी हम वी आर वर्किंग ऑन क्राइम प्रिवेंशन ऑल्सो इन मापसा पुलिस स्टेशन एंड ऑल पुलिस स्टेशन ऑफ नॉर्थ गोवा. वी हैव री एनफोर्स द बीट सिस्टम. तो अभी बीट सिस्टम में 24 घंटे स्टाफ रहता है, पेट्रोलिंग चल रहा है, नाके लग रहे हैं और पॉइंट्स भी लग रहे हैं. तो इससे जो है वो ये है कि कोई भी इस तरह का सेंसेशनल क्राइम नहीं हुआ है जिससे नॉर्थ गोवा डिस्ट्रिक्ट में जिससे किसी को मतलब बहुत सेंसेशनल कुछ भी नहीं हुआ है. एंड वी आर सीइंग क्राइम विच वी सी एवरी ईयर. टूरिस्ट जगह बाहर से लोग आते हैं, वो विक्टिम भी बनते हैं, कई बार टूरिस्ट जो है वो यहाँ पे क्राइम भी करते हैं. बट डिस्पाइट ऑल ऑफ दैट वी आर एबल टू ट्रैक इट एंड आवर फोकस इज ऑन इंश्योरिंग दैट पीपल गेट रिलीफ. सर जो उससे बोले थे एटीएम कार्ड्स के जो नकली जब्त के वो किस बैंक के थे या कैसे था? अलग अलग बैंक के एटीएम कार्ड है, कुछ एसबीआई के और एक्सिस बैंक के हमें मिले हैं, लेकिन देर आर अदर एटीएम कार्ड ऑल्सो. वी आर वेरीफाइंग विच बैंक्स एग्जैक्टली आर बीइंग टारगेटेड. सर चंगड़ वाला भी केस उसमें हुआ है, जैसे सलून्स वगैरह जो इलीगल हो रही है, कलाकुट एरिया में भी पॉप सलून्स चल रहे हैं, उसके ऊपर कोई कार्रवाई नहीं है? ये एक प्रोएक्टिव पुलिसिंग का आउटकम है कि इतने केसेस हम लोग रजिस्टर कर रहे हैं. जितने भी बहुत सारे केसेस आप नोटिस करेंगे कलंगूट पुलिस स्टेशन में, पेरनेम पुलिस स्टेशन में, मापसा में हम लोगों ने रजिस्टर किए जिसमें कंप्लेनेंट सामने नहीं आए हैं. कंप्लेनेंट में सिर्फ हमें ईमेल किया है या व्हाट्सएप किया है, उस पर हमने क्राइम रजिस्टर किया है. एंड नाउ वी आर टेकिंग द स्टेप ऑफ टेलिंग पीपल दैट दीज क्राइम हैव रजिस्टर्ड. आप अगर गोवा आते हैं आप टाउट्स की बातों में मत आइए. आप अगर कहीं स्पा में जाते हैं तो आप थोड़ा देख के और उसका रिव्यू देख के जाइए कि वो कैसी जगह है. आप अगर यहाँ पे उस एरिया में कलंगूट बीच साइड जाते हैं, रात में पार्टी करते हैं, तो आप ज़रूर देख के जाइए कौन सी जगह, क्योंकि कुछ क्लब्स हैं जिनमें एक दो इंसिडेंट्स हुए हैं. तो वी शुड अवॉइड दोज एंड वी शुड टेल द पीपल दैट आप उधर जाते हो तो आप देख के जाओ. तो हम लोगों ने ये जो सब केसेस रजिस्टर किए हैं, जो चंदगढ़ वाला है, जो ये कलंगूट में शील्ड क्लब है और डेविल क्लब है, और ये सब जो क्लब्स के अगेंस्ट हमने केसेस रजिस्टर किए हैं स्टाफ के अगेंस्ट, दोज केसेस आर रजिस्टर्ड. वो कंप्लेनेंट्स हमारे पास नहीं है. वी हैव गॉन टू द कंप्लेनेंट्स, दे हैव ओनली सेंट ईमेल्स. एक हम लोगों ने पेंडेम में रेंट अ कैब वालों ने कुछ लोगों से 2 लाख रुपए ले लिए सिंपल एक्सीडेंट करने के लिए. वो आदमी ने सिर्फ ट्विटर पर डाला है और ईमेल किया है, उसके ईमेल के बेसिस पे हम लोगों ने उसको अरेस्ट भी किया है, एफआईआर भी रजिस्टर किया है. तो वी आर प्रोवाइडिंग इंस्टेंट रिलीफ एंड दिस इज ऑल फ्रॉम द फोकस कि भाई आप आते हैं प्लीज़ बी केयरफुल, बट गोवा पुलिस इज देयर. कुछ होगा आप हमें ईमेल करेंगे, हम लोग केस रजिस्टर करेंगे, वर्कआउट करेंगे. सच्ची ईरानी गैंग गोवा में आके वही तो और रॉबरी कर रहे हैं, इसके बारे में क्या कह रहे हैं? हम लोगों के नोटिस में कुछ 2-3 केसेस आए हैं, 2 केस मापसा के और 1 केस परवरी में, जिसमें और साउथ में भी एक आध ऐसे केसेस इंस्टेंस में हैं जिसमें कुछ लोग हैं जो अपने आप को पुलिस ऑफिसर बता रहे हैं, और पुलिस ऑफिसर बताते हैं और कहते हैं कि जी आगे आगे जो है पुलिस चेकिंग चल रही है और यहाँ पे चोरी बढ़ गई है. आपने जो ज्वेलरी पहना है वो टारगेट कर रहे हैं लेडीज़ को, सीनियर सिटीजन्स को. जो आपने ज्वेलरी पहनी है वो ज्वेलरी उतार के आप एक एनवलप में डाल दीजिए और अपने बैग में रख लीजिए. फिर वो लोग क्या करते हैं, वो एनवलप चुपके से वो एनवलप में से सामान निकाल लेते हैं, कुछ और सामान डाल देते हैं और सामान अपने पॉकेट में रख लेते हैं. इस वजह से लोगों का जो है काफ़ी सामान चोरी हुआ है. परवरी में केस में 1.5-2 लाख रुपए की ज्वेलरी उस लेडी से उतरवा ली थी. अब इसमें हम लोगों ने सारे स्पॉट्स, आई हैव विजिटेड ऑल द स्पॉट्स पर्सनली, वी हैव टेकन सीसीटीवी फुटेज, वी ऑल्सो हैव अ स्केच जो हमने मीडिया के हेल्प से सर्कुलेट किया है, उस पर काम चल रहा है. आज भी मैंने उस केस का रिव्यू लिया है, जो मेरा स्टाफ और ऑफिसर थे उन्होंने ये कहा कि दे आर वर्किंग हार्ड ऑन द केस एंड दे विल वी विल बी एबल टू डिटेक्ट इट. आई एम क्वाइट सर्टेन वी विल बी एबल टू डू इट. इट मे टेक सम टाइम बट वी हैव थिंग्स ऑन रिकॉर्ड एंड वी शुड बी एबल टू डिटेक्ट. उसमें इन्वेस्टिगेशन ऑन है, जो लोग थे उनको अरेस्ट कर लिया गया है, उनके जो वेपन है वो सीज हो गए हैं, व्हीकल सीज हो गया है, और उसको हम लोग जल्द से जल्द चार्जशीट करेंगे केस को. मैं आपको एक प्रेस नोट दूंगा अभी, उसमें आपको सब नाम डिटेल और कितने कार्ड कौन से कार्ड ये सब डिटेल में आ गया होंगे. सर बोलो बंडू बाबा बहुत हो गए क्या चीज़
फेक बम्बर्स ओके और दो दिन पहले कल्पर्ट रेप हुआ था इसको क्या नहीं वो बहुत हीनस ऑफेंस है और बहुत इट इज समथिंग विच विल शॉक योर कॉन्शियंस ये वी हैव टू बी वेरी केयरफुल कि हम लोग किसके ऊपर अपना फेथ रखते हैं और फेथ में हम लोगों को अपनी जो बेसिक ड्यूटीज है एज अ ह्यूमन बीइंग वो नहीं भूलना चाहिए और हम लोग के नोटिस में जैसे ही आते हैं हम लोग इमीडिएट एक्शन लेते हैं बट इट इज़ ऑल्सो माई रिक्वेस्ट दैट बी वेरी केयरफुल अबाउट एनी वन हु इज इंडल्जिंग इन एनी थिंग विच कैन मेक योर फैमिली अनसेफ प्लीज टेक केयर ऑफ योर चिल्ड्रेन एंड if there is anything untoward please report to the police we'll take instant action ATM किधर का ATM यहाँ किधर का मार्क्स क्या address किस चीज़ का अच्छा कौन से ATM कौन से ATM है वो मैं आपको सब एक press note देता हूँ basically जब आप ATM में जाते हैं तो आपको ये ध्यान रखना है मतलब through the media I want to tell everyone to be aware that when you go to the ATM please A make sure that there is no one else in the ATM If you need help, approach your bank. Don't meet random people for help. No one is going to help you for free. You have to keep that in mind. The world is not a this thing, not full of all good people. We have to take care of our own self. Please ensure that no one else is there in the ATM when you are doing your transaction. If someone tries to enter, please request them to wait outside. If they don't wait outside, you please tell the watchman who should always be present at the ATM. If there is no watchman at the ATM, please tell your bank that there is no watchman. If despite your telling the person to wait outside, he is not waiting outside and creating a scene, please call 112 and we will come. Thank you. म्यूचुअल जैसा हूँ सर म्यूचुअल सर एड्रेस के साथ फोटो मिल जाएगा सर एड्रेस के साथ फोटो मिल जाएगा अभी ये लोग जब इनको लेके जाएंगे ना बाहर तब आप ले लीजिएगा एक बार कमरे में वो अभी अच्छा